टिक्कियाँ तैयार हो गई हैं। रेसिपी मेरे टिक्की की मैंने हरी भरी टिक्कियाँ बनाई थी। प्लेट में मैं निकाल रही हूँ इसको। टिक्की की टिक्कियों का मसाला ये डालने का सामान है। इसमें 3 छोटे छोटे प्याज ले लिए थे मैंने, 3 साइज़ के छोटे छोटे साइज़ के। लहसुन अदरक है इसमें, हरा धनिया है, हरा धनिया डालूँगी, 3 से 4 मिर्चें डालूँगी हरी। इनको मैं पहले पीस लूँगी, फिर मैं इसमें कीमा ऐड करूँगी। लहसुन अदरक, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, लहसुन और एक सामान चला गया सब इसमें, प्याज सब मैं इसको पहले भूनूंगी अच्छी तरीके से, फिर मैं इसमें कीमा मिलाऊंगी। कच्चे गोल टिक्कियाँ कहलाती हैं। अब मैं इसको अच्छी तरीके से पीस लूँगी। मसाला हो गया चॉपराइज। अब इसमें कीमा डाल के पीसूँगी। कीमे में मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर ले लिया था। कीमा चॉपराइज कर लिया। इसमें मैंने सारा हरा मसाला और प्याज, लहसुन, अदरक डाला था। अब मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ 1/2 टीस्पून। 1/2 टी नमक, थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा। मैं इसकी टिक्कियाँ बना लूँगी मिक्स करके। नमक, लाल मिर्च, ज़ीरा, इसको सारा मैंने डाल के मिक्स कर लिया। कच्चे कीमे की हरी भरी टिक्कियाँ बन जाएंगी। फ्रेंच फ्राइज़ भी इसमें शामिल कर सकते हैं। मैं भी डालूँगी, शामिल करूँगी इसमें फ्रेंच फ्राइज़ भी। ये मैंने टिक्कियाँ बनाना शुरू की हैं। इसको सीख कबाब टाइप भी बना सकते हैं और गोल टिक्कियाँ भी बनाते हैं, अब जैसे आपकी। ये मैं टिक्कियाँ बनाऊँगी। क्या बना रही हूँ, ऑयल गरम करूँगी, फिर मैं उसमें फ्राई करूँगी। साथ में फ्रेंच फ्राइज़ भी ऐड कर दूँगी मैं। आलू को फ्रेंच फ्राइज़ की तरह मैंने काट लिया। मैं इसमें भर के 2 चम्मच ऑयल लूँगी, पकाने वाले चमचे से। सब एक करके मैं इसमें डाल दी जाऊँगी। इसी तरह सारी टिक्कियाँ मैं बना लूँगी। इसी तरह मैं सारी कंप्लीट कर लूँगी। इसको दम पे रख कर लूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ये हरी भरी टिक्कियाँ तैयार हो गई हैं। रेसिपी मेरे जो आज कच्चे कीमे की मैंने हरी भरी टिक्कियाँ बनाई थी। प्लेट में मैं निकाल रही हूँ इसको।